हेलो दोस्तों, माई सेल्फ डॉक्टर अमान। आपका स्वागत है मेरे चैनल डॉक्टर अमान के वीडियोस में। दोस्तों, जाड़े का मौसम आ चुका है, सर्दी पड़ रही है, टेम्परेचर डाउन हो चुका है, लोगों को सर्दी ज़ुकाम हो रहा है। ज़ुकाम के बाद में ज़ुकाम तो दवा लेने के बाद में ज़ुकाम ठीक हो जाता है या खुद से कम हो जाता है, मगर उसके बाद खांसी स्टार्ट हो जाती है, कफिंग स्टार्ट हो जाती है। कफ कहते हैं आम बोलचाल में, इसे हिंदी में खांसी बोलते हैं। खांसी शुरू हो जाती है और कितना भी दवा लेने से जल्दी खांसी ठीक नहीं होती है। आज मैं खांसी की बात करूंगा और इसका क्यों होता है, इसका ट्रीटमेंट बताऊंगा। ख़ास करके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताऊंगा, जो कि बहुत ही अच्छी दवा होती है, खांसी के लिए परमानेंट ठीक कर देती है। ज़ुकाम तो ठीक हो जाता है, मगर उसके बाद में खांसी स्टार्ट हो जाती है। खांसी जल्द ठीक नहीं होती है, कितना भी दवा करने से ठीक नहीं होती है। लेकिन आज मैं बताऊंगा होम्योपैथी की बहुत बेस्ट मेडिसिन बताऊंगा, जो बहुत ही अच्छी है और क्लिनिक में मैंने बहुत ट्राई किया है। इससे खांसी बहुत जल्दी आराम हो जाती है, खास करके जाड़े के दिनों में। तो दोस्तों, इस वीडियो बने रहिए और वीडियो के लास्ट में एक फार्मूला बताऊंगा मदर टिंचर का, जो कि हर घर में रखना ज़रूरी है, और अगर उसको लेंगे तो जाड़े में आपको खांसी बहुत जल्दी आराम हो जाएगी। इसलिए वीडियो के आखिर तक बने रहें, और जो लोग पहली बार मेरे वीडियो पे आए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि इससे ये होगा कि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं खांसी। जाड़ा या विंटर का सीज़न आते ही ज़ुकाम होता है। सर्दी की वजह से, ठंड लगने की वजह से ज़ुकाम होता है, क्योंकि इस सीज़न में वायरस बहुत ज़्यादा पैदा होता है। कौन सा वायरस? तो रोनो वायरस। ये वायरस जो है, ये ज़ुकाम को पैदा करता है। इससे जो नाक के अंदर घुस जाता है तो नाक में इरिटेशन करता है, गले में इरिटेशन करता है। जब और ज़्यादा जब इम्यूनिटी वीक हो जाता है तो ये चेस्ट में चला जाता है, और वहाँ से फिर बैक्टीरिया का अटैक होता है। इस तरह से बैक्टीरिया जब अटैक होता है तो हमारे चेस्ट में स्प्यूटम ज़्यादा निकलता है। स्प्यूटम ज़्यादा निकलता है, जिसकी वजह से गले में, चेस्ट में इरिटेशन होता है, उसकी वजह से खांसी होती है। तो सर्दी, ठंड लगने से खांसी और बढ़ती है। ठंड लगने से ज़ुकाम होता है, फिर खांसी होती है। किसी किसी को सूखी खांसी होती है, किसी को बलगम वाली खांसी होती है। जितना सर्दी लगती है, जितना ठंडा लगता है, उतना बलगम बनता है, और बलगम निकल की वजह से लंग्स के अंदर में इरिटेशन होता है, फिर खांसी होती है। तो आज मैं उस पर बात करूँगा। इसका ट्रीटमेंट, होम्योपैथिक ट्रीटमेंट क्या है इसका। होम्योपैथिक में बहुत अच्छी अच्छी दवाएं हैं, जो अकॉर्डिंग टू सिम्टम लेने से आराम मिलती है। ये दवा बता रहा हूँ जो आम तौर पर क्लिनिक में प्रिस्क्राइब किया जाता है, मैं भी प्रिस्क्राइब करता हूँ। ये आपके नॉलेज के लिए, आप इस नॉलेज करें। मगर अगर खांसी पुरानी हो, खांसी बहुत दिनों से हो, या कई साल से है, एवरी विंटर में हो जाता है, तो बेटर होगा किसी अच्छे होम्योपैथी डॉक्टर से मिल के आप ट्रीटमेंट करवावे, या मुझसे ऑनलाइन भी बात कर सकते हैं। तो चलिए होम्योपैथिक दवा बताता हूँ, बहुत शॉर्ट में बताऊँगा, जो विंटर में काम आती है। सबसे पहली दवा है जो एकोनाइट 30। एकोनाइट 30, जब ठंडी हवा लगती है, आप बस में या कार में या ट्रेन में सफ़र करते हैं, जब ठंडी हवा लगती है तो उसके बाद से ज़ुकाम होता है और खांसी हो जाती है। सूखी खांसी होती है, कोई कफ नहीं निकलता है, सूखी खांसी होती है। इसके लिए एकोनाइट 30 बेस्ट है। मगर एकोनाइट जब ज़ुकाम हो, जब खांसी हो, 2-4 घंटा तक ही एकोनाइट काम करती है, उसके बाद एकोनाइट काम नहीं करती है। तो जब भी गले में इरिटेशन होने लगे, सूखी खांसी होने लगे, तो एकोनाइट 30 का हर 3 घंटे पर या 2-2 घंटे पर लीजिएगा, तो खांसी वहीं पर रुक जाएगी। तो एकोनाइट 30 बहुत ही अच्छी दवा है। उसके बाद दवा आती है, एक दवा है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया में भी सूखी खांसी है, इसमें भी कफ नहीं निकलता है,
मुंह सूखता है, ड्राइनेस होता है गले के अंदर में, जीभ पर भी, और पानी प्यास बहुत लगती है, बदन में दर्द होता है, कॉन्स्टिपेशन रहता है। तो ऐसे कंडीशन में हम ब्रायोनिया 30 देते हैं एवरी 2 आवर्स या 3 आवर देते हैं। ब्रायोनिया का जो सीज़न है, मान कोई आदमी धूप में बैठा हो, फिर ठंडा गर्म लगने से जब खांसी हो तो हम ब्रायोनिया देते हैं। उसके बाद दवा आती है जो ठंडी हवा लगने से, जब भी ठंडी हवा लगती है तो गले में इरिटेशन होता है, गले में सुरसुरी होती है, उससे खांसी बढ़ती है। पेशेंट अपने सर को कवर करके रखता है ताकि हवा ना लगे, गर्म रहे और ठंडी हवा ना लगे। उस केस में हम देते हैं एक दवा है, उसका नाम है र्यूमेक्स 30। र्यूमेक्स 30 के पेशेंट को थोड़ा भी ठंडी हवा लगने से खांसी बढ़ जाती है। इसके लिए वो क्या करता है, अपने फेस को कवर करके रखता है ताकि ठंडी हवा ना लगे। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और दवा बता रहा हूँ जो कि बहुत ही अच्छी है, यह है स्पोंजिया टोस्टा। 30 या 200 देते हैं, 2 बूंद दिन भर में 3 बार या 4 बार देते हैं। इसका खांसी का सिम्टम यह है, इसका खांसी रात को बढ़ता है और गले में सरसराहट की आवाज़ होती है। जब खांसी होता है तो सरसराहट की आवाज़ होती है और गले में थ्रोट में इरिटेशन होकर खांसी बढ़ती है, लगे कि थ्रोट में कुछ चल रहा है, कुछ सुरसुरी हो रहा है, कुछ इरिटेशन हो रहा है, उसके बाद खांसी होती है। सांस लेने में तकलीफ़ होती है और जो पेशेंट का जो खांसी का जो साउंड होता है बहुत बड़ा हो जाता है, जैसे कुत्ता भौंकता है उस टाइप का खांसी आता है। हमने स्पोंजिया के खांसी को बार्किंग कॉफी कहते हैं, जैसे कुत्ता भौंकता है उस तरह से जो आवाज़ हो, मीन्स कि पेशेंट का आवाज़ चेंज हो जाता है खांसी कर करके। तो इस केस में स्पोंजिया बहुत ही अच्छी दवा है। इसको 30 या 200 3 टाइम या 4 टाइम दीजिए, पेशेंट को बहुत आराम मिलेगा, सांस लेने में भी तकलीफ आराम हो जाएगी और इरिटेशन भी होगा, ख़त्म हो जाएगा और खांसी भी ठीक हो जाएगी। उसके बाद दवा आती है, एक दवा है उसका नाम है फॉस्फोरस 200। फॉस्फोरस 200 इसका खांसी जो होता है, ठंड लगने से इसका भी खांसी बढ़ता है, बिल्कुल स्पॉन्जिया की तरह है, मगर इसका इरिटेशन जो होता है गले में नहीं बल्कि चेस्ट में इरिटेशन होता है। चेस्ट में इरिटेशन होने की वजह से खांसी बढ़ती है, ठंड लगने से खांसी बढ़ती है, स्प्यूटम थोड़ा थोड़ा निकलता है। तो फॉस्फोरस के पेशेंट को 200 सुबह शाम देते हैं, 2 या 3 दिन देते हैं। फॉस्फोरस ज़्यादा रिपीट नहीं करना चाहिए, नहीं तो नुकसान होगा। उसके बाद दवा आती है हिपरसल्फ 30 या 200। इसका सिम्टम है पेशेंट को थोड़ा भी ठंडा लगने से, कहीं से भी ठंडा लग जाए तो उसको खांसी बढ़ जाती है। अगर ये पेशेंट गर्म में रहे, हीटर में रहे, या अपने बदन को कवर कर रहे तो खांसी नहीं होती है। ज़रा भी हवा लगने से, थोड़ा भी बाहर निकल जाए, थोड़ी भी ठंडी हवा लग जाए तो खांसी स्टार्ट हो जाती है। इस केस में हम लोग हिपरसल्फ 30 3 टाइम्स रिपीट करते हैं, एवरी 3 आवर्स देते हैं, या फिर 200 होने से सुबह शाम। तो याद रखिए हिपरसल्फ का पेशेंट बहुत ही हाइपर सेंसिटिव होता है, कोल्ड से, ठंडा लगने से ही इसकी खांसी बढ़ जाती है। तो हिपरसल्फ देने से खांसी इसका आराम मिलेगा, जो स्प्यूटम निकल रहा था, जो बलगम निकल रहा था वो भी ठीक होगा और खांसी ठीक हो जाएगी। उसके बाद एक दवा है जो अगर कफ चेस्ट में बहुत ज़्यादा हो, खासकर छोटे बच्चों को या बुज़ुर्ग को कफ बहुत ज़्यादा चेस्ट पे अलग से सुनाई देता है, घर घर का सुनाई देता है, कितना भी कोशिश करने से स्प्यूटम या बलगम बाहर नहीं निकलता है, तो एंटीमटार्ट 30 देते हैं। एंटीमटार्ट 30 एवरी 3 आवर रिपीट करते हैं। दवा लेने से कफ निकलना शुरू हो जाएगा, स्प्यूटम निकलना शुरू हो जाएगा। जब स्प्यूटम निकलेगा, जब बलगम निकलेगा तो खांसी आराम हो जाएगी। तो ये दवाएं थी जो विंटर सीजन पे बहुत काम आती हैं। जैसा कि मैंने वादा किया था कि लास्ट में एक फार्मूला बताऊंगा मदर टिंचर का, तो चलिए बताता हूँ। आप एक दवा है ओसीमम सैंक्टम क्यू, ओसीमम सैंक्टम क्यू, और दूसरी है जस्टिसिया क्यू। दोनों को बराबर मिक्स करके रख ले। पेशेंट को 10 बूंद, अगर छोटा बच्चा है तो 5 बूंद, कोई 10 बड़ा आदमी है तो 10 या 15 बूंद एवरी 3 आवर दें। ओसीमम जो सैंक्टम जो है वो दवा बनती है तुलसी से बनती है। ये सर्दी खांसी बुखार को कम करेगा। और जो जस्टिसिया दवा है, जस्टिसिया क्यू, ये कफ को निकालता है, बलगम को बाहर निकालता है। दोनों को मिल करके
बहुत अच्छा काम करता है। मैं अपने क्लिनिक पे बहुत पेशेंट को देता हूँ, छोटा बच्चा हो बड़ा हो सबको देता हूँ, सबको बहुत फ़ायदा होता है। तो इस दवा को आप घर में रखिए और खांसी जब भी खांसी हो तो दीजिए, बहुत आराम मिलेगा। जस्टिसिया क्यू एंड ओसिपम क्यू बराबर मात्रा में मिला करके दें। और दवा के साथ साथ में अपने आप को ठंड से बचाएं, पानी गर्म पिएं, कोई ठंडी चीज़ ना खाएं, अपने बदन को कवर करके रखें, उलन कपड़ा पहने, गले को मफलर से या स्कार्फ से लपेट के रखें ताकि आपको ठंड ना लगे। दवा खाने के बाद में होम्योपैथी दवा से ये होता है कि सर्दी खांसी तो ठीक होता ही है, इम्यूनिटी को भी स्ट्रॉन्ग करती है ये दवा। तो जब भी हो तो आप होम्योपैथी दवा ट्राई कीजिए, एलोपैथिक में जाने की ज़रूरत नहीं है, होम्योपैथी दवा कीजिए। होम्योपैथी दवा लीजिए और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जो लोग पहली बार आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको सबसे पहले मेरा वीडियो मिले। तो अगले वीडियो तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।